रास्ता क्यों रोका? देग में क्या है? बिरयानी। दोस्तों, ये दो आदमी आपने रिक्शे जा रहे होते हैं और रिक्शे पर एक तसले में बिरयानी लिए होते हैं और जा रहे होते हैं। तभी कुछ गुंडों ने उनको रास्ते में रोक देते और इस रिक्शे वाले से बिरयानी मांगने लगते हैं। उससे पहले श्री राम लल्ला का नाम लेकर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। तभी एक आदमी बोलता है कि ये ऐसे नहीं मानेगा, जबरदस्ती करना चाहिए। और जैसे ही वे लोग रिक्शे पर लदे एक तसले का ढक्कन खोलते हैं तो उसमें से एक बच्चा अचानक से निकल जाता है। तो सभी लोग डर जाते हैं और पुलिस को फोन करने लगते हैं।